أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى الدين ما بعد. فعن أنس رضي الله تعالى عنه قال أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا ولا تقاطعوا وكونوا عباد الله إخوانا ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث. متفق عليه. محترم حاضرين، اللہ کے فضل و کرم اور اس کی مہربانی سے ہم لوگ یہاں اخلاق و آداب سے متعلق کچھ باتیں سننے کے لیے جمع ہوئے ہیں. رب العالمین ہمارے اس مل بیٹھنے کو قبول فرمائے اور کل قیامت کے دن میزان حسنات میں سے شامل فرمائے، آمین. محترم حاضرین، ابھی آپ لوگوں کے سامنے ایک حدیث پڑھی گئی ہے. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ اس حدیث کے راوی ہیں اور متفق علیہ روایت ہے، یعنی بخاری اور مسلم کے اندر یہ حدیث موجود ہے. بات چل رہی تھی اخلاق و آداب کے تعلق سے. اس حدیث کے اندر پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی اخلاقی برائیوں کا ذکر فرمایا ہے جن سے ہمارے لیے بچنا انتہائی ضروری ہے. عام طور پر جن اخلاقی برائیوں کا ذکر کیا گیا ہے اور جن سے بچنے کی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تاکید فرمائی ہے، یہ اخلاقی برائیاں عام طور پر ہم میں سے ہر انسان کے پاس موجود ہے اور ان اخلاقی برائیوں کی وجہ سے معاشرہ تباہ ہو جاتا ہے، معاشرہ پراگندہ ہوتا ہے، آپس میں دشمنیاں بڑھتی ہیں، نفرتیں آتی ہیں، دراڑیں پیدا ہوتی ہیں. تو ان اخلاقی برائیوں سے ہم کو بچنا چاہیے، دور رہنا چاہیے، اجتناب کرنا چاہیے. آئیے حدیث کا ترجمہ سنتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا تباغضوا، اے مسلمانوں آپس میں ایک دوسرے کے خلاف بغض نہ رکھو، کینہ نہ رکھو. دوسری بات ولا تحاسدوا، ایک دوسرے سے حسد نہ کرو. ساری اخلاقی برائیاں ہیں، آپس میں ایک دوسرے کے خلاف بغض نہ رکھو. دوسری بات آپس میں حسد نہ کرو. تیسری بات ولا تدابروا، اور ایک دوسرے کو پیٹ مت دکھاؤ، پیٹ دکھا کر ایک دوسرے سے نفرت کے اظہار مت کرو. اور چوتھی بات ولا تقاطعوا، اور تعلق کو ختم نہ کرو، نہ کاٹو. پھر آپ نے فرمایا وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ اِخْوَانَا، اے لوگو سب مل کر اللہ کے بندے بھائی بھائی بن جاؤ. وَكُونُوا عِبَادَ اللَّهِ اِخْوَانَا، اللہ کے بندے بھائی بھائی بن جاؤ. پھر آپ نے فرمایا وَلَا يَحِلُّ لِمُسْلِمٍ أَن يَهْجُرَ أَخَاهُ فَوْقَ ثَلَاثٍ، کسی مسلمان کے لیے حلال نہیں ہے، کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے، حلال نہیں ہے کہ وہ اپنے بھائی کے ساتھ تین دن سے زیادہ بات چھوڑ دے، تین راتوں سے زیادہ گفتگو چھوڑ دے. محترم حاضرین، اس حدیث کے اندر کئی اخلاقی برائی بیان کی گئی. پہلی برائی ہے تباغض کی، ایک دوسرے کے خلاف دل کے اندر نفرت رکھنا، دشمنی رکھنا، بغض رکھنا، کینہ اور کپٹ رکھنا. اس سے کیا ہوتا ہے؟ دشمنیاں بڑھتی ہیں، نفرتیں پیدا ہوتی ہیں، ایک دوسرے سے الگ ہو جاتے ہیں، بھائی بھائی کے اندر نفرتیں آ جاتی ہیں. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بغض اور کینہ اپنے دل کے اندر رکھنے سے منع فرمایا ہے، دل کے اندر بغض اور کینہ رکھنے سے منع فرمایا ہے. جس دل میں، جس سینے میں ہو کینہ، اچھا نہیں وہ سینہ. لوگ کہتے ہیں کہ جس سینے کے اندر کینہ ہوتا ہے وہ سینہ اچھا نہیں ہوتا ہے. اگر کینہ ہو، کپٹ ہو، شریعت کے اندر اس کی بڑی مذمت بیان کی گئی ہے. عام طور پر یہ بات ہمارے اندر رہ رہتی، بھائی بھائی کے خلاف اپنے دل میں، اپنے سینے میں کینہ رکھتا ہے،
अपने माँ बाप के खिलाफ भी कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो सीने में कीना रखते हैं। कीना रखना यह अख़लाक़ी बुराई है जो यकीनन हमारे लिए जायज़ नहीं है, हराम है। इसकी क्या बुराई है देखिए, अल्लाह अकबर। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हदीस के रावी हैं, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, तुफ्तहु अबवाबुल जन्ना यौमल इस्नैन व यौमल खमीस फयग़फिरु लिकुल्लि अब्दिन ला युशरिकु बिल्लाहि शैआ इल्ला रजुलन कानत बैनहु व बैन अखी शहना, कि हर पीर और जुमेरात के दिन जन्नत के दरवाजे खोले जाते हैं। एक रिवायत में जन्नत के दरवाजे खोले जाते हैं हर पीर के दिन और हर जुमेरात के दिन जन्नत के दरवाजे खोले जाते हैं। एक दूसरी रिवायत जो मुस्लिम शरीफ की है कि तुअरदु अलआमाल फी कुल यौमिन यौम खमीस व इस्नैन, कि हर पीर और जुमेरात के दिन बंदों के आमाल अल्लाह के दरबार में पेश किए जाते हैं। दोनों रिवायतें मुस्लिम की है, जन्नत के दरवाजे खोले जाते हैं हर पीर और जुमेरात के दिन और बंदों के आमाल अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरबार में पेश किए जाते हैं पीर और जुमेरात के दिन। फिर क्या होता है, फयुग़फ़रु लिकुल्लि अब्दिन ला युशरिकु बिल्लाहि शैआ, अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने हर उस बंदे के गुनाहों को माफ़ फरमा देता है जिसके अंदर शिर्क नहीं है। शिर्क ना करने वाले हर बंदे के गुनाह को अल्लाह माफ़ फरमा देता। अल्लाह अकबर, कितनी बड़ी बात है, कितनी बड़ी खुशखबरी है कि बंदा शिर्क ना करे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके गुनाह को माफ़ फरमा दे। और ये हर पीर को माफ़ी होती है, हर जुमेरात को ये माफ़ी होती है। मगर सुनिए, इल्ला रजुलन कानत बैनहु व बैन अखीही शहना, उस आदमी के गुनाह माफ़ नहीं होते, उस बंदे के गुनाह माफ़ नहीं होते जो अपने भाई के खिलाफ अपने दिल के अंदर कीना रखता हो, नफ़रत रखता हो, बुग़्ज़ रखता हो, उसके गुनाह रब्बुल आलमीन माफ़ नहीं फरमाते। फ़युक़ाल अंज़िरु हाज़ैन हत्ता यस्तलिहा, अंज़िरु हाज़ैन हत्ता यस्तलिहा, इन दोनों को छोड़ दो, इनके मामला को छोड़ दो, यहां तक कि ये दोनों अपने सीने से कीने को खत्म करके मिल जाए, तब तक इनके गुनाहों को माफ ना करो, तब तक इनके गुनाहों को माफ ना करो, इनके मामला को मुअल्लक रखो। अल्लाह अकबर, गुनाहों की माफी से महरूम कर दिया जाता है वो बंदा जिनके दिलों में कीना होते हैं, जिनके दिलों में बुग्ज होते हैं, नफरतें होती हैं। मोहतरम हाजरीन, और एक रिवायत अबू दाऊद की रिवायत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, असल में ये चीज़ें इंसान एक मुसलमान के दिलों में पैदा करके शैतान मुसलमानों को आपस में लड़ाना चाहता है, आपस में एक दूसरे से नफ़रत कराना चाहता है। चुनांचे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, इन शैतान कद आईस अन यअबदहु अलमुसल्लून फी जज़ीरतिल अरब वलकिन फी तहरीश, कि शैतान मुसलमान नमाजियों से ना उम्मीद हो गया कि जज़ीरा अरब के अंदर उसकी इबादत की जाए। मगर हाँ, शैतान तो शिर्क से मायूस हो गया, मगर उसके पास एक हथकंडा है, उसके पास एक खेल है। क्या वो खेल है, वलाकिन फित तहरीश बैनहुम, मुसलमानों के आपस में बुग़्ज़ कीना और कपट और दुश्मनी पैदा करके मुसलमानों को आपस में लड़ाना चाहता है। देखिए, हम मुसलमान बंदे छोटी छोटी बातों में लड़ पड़ते हैं, असल में शैतान शिर्क से मायूस होकर हमें आपस में लड़ाते हैं। तो मोहतरम हाजरीन, पहली हदीस के अंदर जो बातें बताई गई थी उनमें पहली बात क्या थी, बुग़्ज़ की। बुग़्ज़ अच्छी बात नहीं, कीना कपट अच्छी बात नहीं, हमारे दिलों को कीना कपट से पाक रखना चाहिए। कीना और कपट से पाक होना ये जन्नतियों का सीना है, जन्नतियों का दिल है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि जब जन्नतियों को जन्नत में भेजा जाएगा तो उनके दिलों से हर किस्म के कीना और कपट को निकाल दिया जाएगा। वह नज़ाना माफी सुदूरहिम मिन गिल, कि हम निकाल के बाहर कर देंगे
उनके दिलों के अंदर जिस किस्म के भी सीना कीना और कपट होंगे, बुग्ज होंगे, नफरतें होंगी, हम सारे बुग्ज और कीना कपट को उनके दिलों से निकाल देंगे और वो जन्नत में जाएंगे तो उनका दिल बिल्कुल कीना और कपट से खाली होगा और वो आपस में बिल्कुल भाई भाई बनकर जाएंगे। तो ये जन्नतियों की सिफत है, दिल का सीने का कीना से पाक होना। हमें चाहिए कि इस अखलाकी बुराई से अपने आप को बचाएं और नफरत के माहौल से अपने आप को दूर रखें। और दूसरी बात जो ख़ास तौर पर इस हदीस के अंदर बयान की गई है वो हसद की है, और हसद के ताल्लुक से मैं इससे पहले दर्स में बयान कर चुका हूँ। और तीसरी और चौथी बात तदाबर और तकातु, एक दूसरे से देखते पीठ फेर लेना। इतनी नफरतें, ये नफरत का एक अंजाम, नफरत का नतीजा, कीना और कपट का नतीजा होता है कि एक बंदा आ रहा है, एक मुसलमान भाई सामने से आ रहा है, ये इधर से जा रहा है, उसे देखते ही मुंह फेर लेता है, कीना और कपट की वजह से, दुश्मनी और नफरत की वजह से पीठ फेर लेता है, उसे मिलता नहीं है, उसका चेहरा देखना पसंद नहीं करता। ये इंतहाई, ये नफरत की इंतहा है, दुश्मनी की इंतहा है कि एक मुसलमान भाई अपने भाई का चेहरा देखना पसंद नहीं करता और कता ताल्लुक कर लेता है, रिश्ते को तोड़ लेता है। और ये दोनों चीज़ें हराम हैं, पीठ फेरना भाई से और कता ताल्लुक करना, ये दोनों चीज़ें हराम है। चुनांचे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अबू अय्यूब अल अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु हदीस के रावी हैं, बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला यहिल्लु लिमुस्लिमिन अन यहजुर अखाहु फौक थलाथ लियाल यल्तकियान फयुरिदु हाज़ा वयुरिदु हाज़ा वखैरुहुमा अल्लज़ी यब्दाउ बिस्सलाम। कि किसी मुसलमान के लिए हलाल नहीं है, यानी हराम है ये कि वो अपने भाई को 3 रातों से ज्यादा बात करना छोड़ दे। 3 दिन या 3 रात की इजाजत है, अगर कभी कोई तू तू मैं हो जाए, लड़ाई हो जाए, आपस में बातचीत हो जाए, ज्यादा से ज्यादा 3 दिन 3 रात, उससे ज्यादा की इजाजत नहीं है। 3 दिन और 3 रात से ज्यादा अगर कोई बात छोड़ता है, फयल तकियान, आपस में मुलाकात होती है, फयुरिदु हाज़ा, एक आदमी अपना चेहरा इधर फेर लेता है, वयुरिदु हाज़ा, और दूसरा आदमी अपना चेहरा इधर फेर लेता है, तो ये जायज नहीं है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, व खैरुहुम अल्लज़ी यब्दाउ बिस्सलाम, दो बात छोड़े हुए लोगों में जो सबसे सबसे बेहतरीन आदमी वो है जो आगे बढ़कर सलाम कर दे। अल्लाह अकबर, आगे बढ़कर सलाम कर दे। आगे बढ़कर कौन सलाम करता है? जिनका दिल कीना से पाक होता है, नफरत नहीं होती जिसके दिल के अंदर, वो आगे बढ़ के सलाम करता है। अलबादियो बिस्सलाम बरी उमिनल किब्र, आगे बढ़कर सलाम करने वाला किब्र से भी पाक होता है, उसका दिल कीना और कपट से भी पाक होता है। जो आगे बढ़ के सलाम कर देता है तो वो बरी हो जाता है और वो जो है वो सबसे बेहतर आदमी है। और एक रिवायत में, अबू दाऊद की रिवायत है, कि अगर दो आदमी आपस में कता ताल्लुक कर ले, दो मुसलमान भाई आपस में रिश्ता को तोड़ ले, बातचीत छोड़ दे, और उसी हालत में उसकी वफात हो गई, फमैत दखल नार, उसी हालत में उसकी वफात हो गई, तो जहन्नम में दाखिल हो जाएगा। और फिर और एक रिवायत अबू दाऊद की, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन हजर अखाहु सनतन फहुआ कसफ़ दम ही, जो आदमी अपने भाई को 1 साल से ज़्यादा बातचीत छोड़ दी, साल से बातचीत नहीं कर रहे, 1 साल गुजर गया, तो उसकी मिसाल क्या है? फहुआ कसफ़ के दम ही, गोया कि उसने अपने भाई का खून कर दिया है, अपने भाई का खून बहाया है, अपने भाई को कत्ल कर दिया है। तो मोहतरम हाज़रीन, मैं मुख्तसर वक्त में आप लोगों के सामने 2 अखलाकी बुराइयों का जिक्र किया जो हमारे माशरा मुस्लिम माशरा के अंदर मौजूद है। और पहली बुराई है एक दूसरे को नफरत करना, एक दूसरे के खिलाफ अपने सीने में कीना और कपट रखना, और उसका नतीजा दूसरी बुराई
قطع تعلق کر لینا، منہ پھیر لینا اور پیٹھ پھیر لینا، پیٹھ دکھانا، یہ سب اخلاقی برائیوں میں ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے پاک پروردگار ہم سب کو ان ساری برائیوں سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اپنے اخلاق کو سدھار کر ایک دوسرے سے میل و محبت و اخوت کے ساتھ اللہ رب العالمین رہنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.